पाकिस्तानी किचन में। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बेसन वाली चिप्स। वो बनाना बहुत ही आसान है। उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैं आपको बताती हूँ। बेसन, पानी, कॉर्नफ्लोर, नमक, लाल मिर्च, ज़ीरा, सूखा धनिया, फ्राइज़। और फ्राइज़ को मैंने पहले ही धोकर सूखा नमक लगा लिया, मिक्स भी कर लिया है। तो अब इसको हम बेसन में इंग्रेडिएंट डालना शुरू करेंगे। ऐड करेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून सूखा धनिया, हाफ टी स्पून कॉर्नफ्लोर, हाफ टी स्पून ज़ीरा, अब थोड़ा सा पानी। तो गाइस अब इसको हम डालते डालते मिक्स करेंगे। तो गाइस देखिए जैसे कि ये रेडी हो गया। मैंने इसको मिक्स अच्छी तरीके से कर लिया है। ये इतना थिन होना चाहिए। और इसमें अब मैं फ्राइज़ डालूंगी। सारी फ्राइज़ डाल दूँगी। देखिए अब हम इसे फ्राई में डालेंगे। अब हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। अब हम इसे निकाल लेंगे। गाइस देखिए हमारी चिप्स जैसे कि रेडी हो गई है। अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे और हल्का सा चाट मसाला डालेंगे।